समापार फाटक अनुदेश। ऑन ड्यूटी स्टेशन मास्टर लाइन क्लियर देने से पूर्व गेटमैन को टेलीफोन के माध्यम से गाड़ी के बारे में सूचना देगा, जैसे कि गाड़ी का नंबर, दिशा और समापार फाटक पर पहुंचने का समय इत्यादि। स्टेशन मास्टर से सूचना मिलने के बाद गेटमैन गेट को रोड ट्रैफिक के लिए बंद करेगा और यह सुनिश्चित करेगा कि समापार फाटक के बीच में कोई भी व्हीकल नहीं है। गेटमैन ट्रैक से 5 मीटर की दूरी पर खड़ा होगा और यह सुनिश्चित करेगा कि विजिबिलिटी रेल तथा रोड दोनों के लिए क्लियर है। गाड़ी गुजरने के दौरान गेटमैन सावधानी पूर्वक गेट लॉज के सामने खड़ा रहेगा। वह दिन के समय दाएं हाथ में लाल झंडी और बाएं हाथ में हरी झंडी को समेटे हुए पकड़ेगा। रात्रि के दौरान वह रेल पथ की तरफ मुंह करके जलती हुई सफेद बत्ती वाला सिग्नल लैंप पकड़ेगा तथा एक सीटी को हमेशा अब रस्सी से अपनी गर्दन में लटकाए रखेगा। भी आपातकाल में वह संचालन अनुदेश के तहत कार्रवाई करेगा। रेलगाड़ी निकल जाने के बाद तथा सब कुछ सामान्य होने पर गेटमैन वापस गेट लॉज में जाएगा और सिग्नल्स को ऑन अवस्था में करेगा। गेटमैन गेट को रोड ट्रैफिक के लिए पुनः खोल देगा। ट्रैक पैरामीटर जैसे गेज और पारा 1-1 मीटर के अंतराल पर चेक रेल के सिरे से शुरू होते हुए दूसरे सिरे तक लिए जाएं। चेक रेल पूरी तरह साफ होनी चाहिए तथा इसमें किसी भी प्रकार का अवरोध नहीं होना चाहिए। चेक रेल को नापने के लिए 51 से 57 mm का एक फरमा पूरी चेक रेल में चलाकर देखा जाएगा। समापार फाटक के उपकरण। समापार फाटक पर रखे जाने वाले उपकरण एवं रिकॉर्ड का सूचना बोर्ड। फाटक का सुरक्षा रेखा चित्र। गेटमैन गेट पर किसी भी प्रकार का अवरोध होने पर 5 मीटर की दूरी पर लाल बैनर फ्लैग तथा जिस दिशा से गाड़ी आनी है उस दिशा में 600 मीटर पर एक पटाखा तथा 1200 मीटर पर 10-10 मीटर की दूरी पर 3 पटाखे लगाएगा और आखिरी पटाखे से 45 मीटर दूर लाल झंडी लेकर खड़ा होगा। रोड साइन बोर्ड सीई सर्कुलर 133 NWR के अनुसार लगाए जाएं। डबल स्ट्रिप बोर्ड 200 मीटर दूरी गेट पोस्ट से। सिंगल स्ट्रिप बोर्ड 100 मीटर दूरी गेट पोस्ट से। स्पीड ब्रेकर वार्निंग बोर्ड 50 मीटर दूरी स्पीड ब्रेकर से। इंटरलॉक रोड सिग्नल। सीफा या विसल बोर्ड के बेस की ऊंचाई रेल लेवल से 2 मीटर ऊपर रहेगी तथा यह सुनिश्चित करें कि यह एसओडी को इन्फ्रिंज ना करे।